क्या मोबाइल में नाज शरीफ की रिंगटोन रख सकते हैं? और कई लोग मना करते हैं कि ये नहीं रखना चाहिए, तो प्लीज जरा तफसील से बता दें। तफसील की जरूरत नहीं है, बेहतर यही है कि रिंगटोन या पुरानी आयत वगैरह मोबाइल में न रखी जाए, इसलिए कि नात को सुनने का या जिक्र को सुनने का या कुरान अजीब को सुनने का जो असल फायदा है वो इसमें मुताबिक नहीं होता है।